गाइस फाइनली वो पौधा मेरे हाथ लग ही गया जिसकी मुझे सदियों से तलाश थी। ये पर्सिलेन का पौधा है जिसे मैं कब से गली गली शहर शहर नर्सरी नर्सरी ढूंढ रहा था। ये पौधा इजीएस्ट टू ग्रो है। इसकी हैंगिंग्स एकदम मेरी तरह बवाल दिखती है। इसमें एक बार में सैकड़ों फूल खिलते हैं। इसे आप नॉर्मल मिट्टी में ग्रो कर सकते हैं जैसा कि आप मुझे इस वीडियो में ग्रो करते हुए देख रहे हैं। ये मल्टीपल कलर्स के आते हैं और विंटर के कुछ मंथ्स को छोड़कर ये लगभग पूरे साल फ्लावरिंग करते हैं। अब ये मेरे गार्डन की खूबसूरती में 4 चांद और 16 सूरज लगा देगा। इसे बस नॉर्मली कट करके लगाना होता है और 2-3 दिन तक शेड में रखना होता है। ये तीसरे दिन का अपडेट है और 1 महीने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा। शुक्रिया फॉर अंत तक वॉचिंग।